माँ जी क्या है बहू? हैप्पी न्यू ईयर माँ जी। माँ जी आज आपने मेरी शक्ल देखी है न्यू ईयर पे, आज आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा, देखिएगा आप। सुनो आपकी तो खत्म हो गई है। माँ जी आपको क्या हो गया माँ जी? अब आप चिंता मत करिए, अब आपके साथ मैं हूँ, अब आपको कुछ भी नहीं होगा। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गए।